फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ जबोंग शॉपिंग अनबॉक्सिंग। तो ये देखिए, मैंने जबोंग से शॉपिंग किया है। ये है कुर्ती जो कि मैंने मंगाया है जबोंग से, और मुझे मिली है ये कुर्ती से 571 में। तो आइए चलिए मैं इस कुर्ती को आपको अनबॉक्स करके दिखाती हूँ। ये इसका पैकिंग ऐसे बहुत ही अच्छे तरीके से आता है, पूरा प्रॉपर स्क्वायर शेप में। देन इसे खोलना है। ये देखिए, देन ये निकलती है कुर्ती। ये फ्रेंड्स, ये कुर्ती है रेड कलर की, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, और मैंने इसे मंगाया है। इस कुर्ती की एमआरपी थी 1700 रुपीज़ एंड आफ्टर डिस्काउंट पर मुझे मिली थी 571 रुपीज़ में। तो आइए अब मैं इसे पॉली बैग से आपको निकाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये है कुर्ती। ये कुर्ती अनारकली पैटर्न में है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, और इसका कलर बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। ये देखिए, ये प्लेन कुर्ती है, बहुत ही अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। सबसे खास बात है इस कुर्ती की इसका नेक। आप देख सकते हैं कि इसका नेक कितना ब्रॉड है और कितना सुंदर है। और इसमें सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आई थी इसका जो ये थ्रेड है। ये देखिए, जो आज के हिसाब से है, इसमें ये टैसल लगे हुए हैं, ये दो लंबे लंबे टैसल, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। जो मैंने इसे देखा तो आई थॉट कि आई हैव टू बाय दिस कुर्ती, दिस इज़ वेरी नाइस। एंड इसकी ये जो स्लीव्स है, बेल स्लीव्स है, जो कि 3/4 है। एंड इसकी इसकी लेंथ बहुत ही अच्छी है। ये देखिए, कितनी प्यारी है ये कुर्ती, और इसका कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। आप इसे किसी भी ओकेजन में पहन सकते हैं। तो अब मैं आपको इसे पहन के दिखाऊंगी। मेरा इस कुर्ती का रिव्यू बहुत अच्छा रहा। जैसा मैंने इसे देखा था नेट पे, ये वैसा ही है, कलर भी वैसा ही है, और साथ में जो इसके ये जो टैसल्स है, जो कि मेन है, ये भी वैसा ही है। तो आई एम वेरी सेटिस्फाइड विद द प्रोडक्ट विच इज़ प्रोवाइडेड बाय AKS कलेक्शन। दिस इज़ बाय AKS ब्रांड। एंड सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप इसे किसी भी प्रिंटेड या फिर प्लेन प्लाजो या फिर लेगिंग्स एंकल लेंथ पैंट के साथ कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। इस कुर्ती का जो फैब्रिक है वो बहुत ही अच्छा है। ये कॉटन का बना हुआ है, जो कि आपको गर्मी के सीज़न में भी बहुत अच्छा रहेगा। आप इसे किसी भी सीज़न में पहन सकते हैं, और ये हैंड वॉश है, आप इसे नॉर्मल हैंड वॉश कर सकते हैं। और इस कुर्ती का बेस्ट पार्ट ये है, जो अक्स क्लोथिंग है, इस ब्रांड का मुझे बेस्ट पार्ट ये लगा कि साइड में इसने जिप दी है, जो कि बेस्ट थिंग है। ऐसा मैंने और किसी इतने अच्छे फैब्रिक में रीजनेबल रेट में मैंने ऐसे किसी ब्रांड को नहीं देखा जो साइड में ऐसे जिप की फैसिलिटी देती है। तो ओवरऑल मुझे अक्स क्लोथिंग की ब्रांड बहुत पसंद आया, और इसकी कुर्ती बहुत ही अच्छी है।